चलो देखते हैं कौन से मुल्क का टेप सबसे ज्यादा मजबूत होती है। मुझे तो लगता है पाकिस्तान का टेप सबसे ज्यादा मजबूत होती है, लेकिन देखने से पहले अगर आप अपने मां से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में जरूर बताएं आप कहां से वीडियो देख रहे हैं। आखिर में वाकई पाकिस्तान का टेप सबसे ज्यादा मजबूत निकलती है।